बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर वसीम बुखारी। सामीन, आज की वीडियो में मैं बात करूंगा कि डेयरी फार्मिंग में मौजूद वो जानवर जो कि जिनको हम सीमन रखवाते हैं या गबन करवाते हैं, क्रॉस करवाते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो रिपीट हो जाते हैं। गाय भैंस को गबन करने के लिए आप कौन सा फार्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं, स्पेशली उन जानवरों के लिए जिनको सीमन रखवाया जाता है और वो बार बार रिपीट हो जाते हैं। आज की वीडियो उन जानवरों के लिए और मेरे उन डेयरी फार्मर्स के लिए जो कि परेशान हैं अपने रिपीटर जानवरों के से, उनके लिए इंतहाई अहम और मुफीद वीडियो है। आपने ये फार्मूला अपने जानवर को सीमन रखवाने के बाद इस्तेमाल करना है। जो लोग पहली मर्तबा मेरे चैनल पर आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को लाजमी क्लिक कर लीजिए ताकि तमाम आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके, और वीडियो को किसान भाइयों के साथ लाजमी शेयर कीजिए। गाय भैंस को गबन करने के लिए सीमन रखवाने के बाद आपने ये फार्मूला इस्तेमाल करना है उन जानवरों में जो कि बार बार रिपीट होते हैं, जिनको आप कई दफ़ा इंट्रायूट्राइन मेडिसिन रखवा चुके हैं, इलाज करवा चुके हैं, मिनरल्स का इस्तेमाल करवाया, लेकिन उसके बावजूद भी रिपीट हो रहे हैं। आप ये फार्मूला अपने रिपीटर जानवरों को इस्तेमाल करवा सकते हैं और इंशाल्लाह इससे आपको अच्छा और बेहतर रिजल्ट मिले। इसमें आपने लेना है फटकड़ी 100 ग्राम। फटकड़ी की तासीर ठंडी होती है, इसलिए गबन करने के बाद आप अपने जानवर को ये इस्तेमाल करवा सकते हैं। आपने इसका पाउडर बना लेना है। अजवाइन आपने लेनी है 20 ग्राम, क्योंकि इसके अंदर एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा होती हैं और इसलिए हम इस फार्मूले में इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। इसका भी आपने पाउडर बना लेना है। सरसों का तेल 120 ml आपने लेना है और पानी आपने लेना है 150 ml। सीमन रखवाने के बाद जब आप अपने जानवर को सीमन रखवा लें तो आपने फटकड़ी जिसका आपने पाउडर बनाया है उसे, अजवाइन जिसका आपने पाउडर बनाया है, 100 ml तेल और पानी 150 ml, इन तमाम चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से मिक्स करना है। इस तरीके से मिक्स करना है कि फटकड़ी और अजवाइन जिसका आपने पाउडर बनाया है ये अच्छे तरीके से पानी के अंदर हल हो जाए। आपने अपने जानवर को सीमन रखवा लिया या बुल से क्रॉस करवा लिया। इंसेमिनेशन के बाद आपने अपने जानवरों को इन तमाम चीज़ों को इसी मिकदार के अंदर लेकर इनको अच्छे तरीके से हल करके अपने जानवर को पिला देना है। इंशाल्लाह अगर आप ये फार्मूला अपने रिपीटर जानवरों को इस्तेमाल करवाएंगे तो इससे आपका जानवर प्रेग्नेंट यानी गबन हो जाएगा और दोबारा रिपीट नहीं होगा। उम्मीद है आज की वीडियो आपको लाजमी पसंद आई होगी। यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिएगा और वीडियो को मेरे तमाम किसान भाइयों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। शुक्रिया।